हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्नोलॉजी ज्ञान संसार। मैं हूं होस्ट आपका दोस्त मिस्टर अभी। तो आप जानते हैं कि हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं कंप्यूटर से रिलेटेड वीडियो। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि आप किस प्रकार से अपनी इंग्लिश की टाइपिंग को इंक्रीज कर सकते हैं, उसे किस प्रकार से अच्छा बना सकते हैं और किस प्रकार से आप इंग्लिश टाइपिंग को सीख सकते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल टेक्नोलॉजी ज्ञान संसार को। तो चलिए सीखते हैं। तो दोस्तों, ये रहा हमारा कीबोर्ड। इसमें कीबोर्ड में 4 प्रकार की होती हैं। ए से जेड तक अल्फ़ाबेट की, 0 से 9 तक नंबरिक की और F1 से F12 तक फंक्शन की। और बाकी सब जितनी भी ये की होती हैं, ये आप देख रहे हैं, ये सारी की स्पेशल की में आती हैं। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि आप इंग्लिश की टाइपिंग को किस प्रकार कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें देखना है कि जो ये बीच वाली जो लाइन दिख रही है आपको, ये ASDFGHJKL सेमीकोलन, इस लाइन को ही हमें सबसे पहले टाइप करना है। जी हाँ, सबसे पहले जब हमें इंग्लिश की टाइपिंग सीखनी होती है तो सबसे पहले हम इन्हीं लाइनों को पहले ए से एस से और इधर इससे शुरू करते हैं। उसके बाद हम जेड और ये नीचे वाली लाइन को लेके आते हैं। फिर उसके बाद जब हम इसका भी रिवीजन अच्छी से कर लेते हैं तो उसके बाद ये ऊपर वाली लाइन, इसको हम यूज़ करना सीखते हैं। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं इस बीच वाली लाइन के बारे में और किस प्रकार से आपको क्या करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब हम अपनी उंगलियों को इस तरह से लेंगे और सबसे पहली वाली उंगली को, ये छोटी वाली जो उंगली होती है, उसे हम ए पे रख देंगे। उसके बाद वाली को एस पे रखेंगे, उसके बाद वाली को डी पे, उसके बाद वाली को एफ पे। अब जो हमारा अंगूठा ये बचा हुआ है, इसे हम स्पेस बटन पे रखते हैं और इस दूसरे वाले हाथ को भी हम इसी प्रकार से सेमीकोलन, एल के जे और ये जी और एच जो बचा हुआ है, उसे अब हम अपनी इस फिंगर से, जो लास्ट का जो फिंगर होता है, इस फिंगर से उठा के इसी को जब ज़रूरत होगी तो हम इसे प्रेस करेंगे। जैसे हमने ये F दबाया और अब हमें G प्रेस करने की ज़रूरत है तो हम इसे G प्रेस कर देंगे। इसी प्रकार से हम इन सब को प्रेस करने के बाद जब हमें J के बाद H प्रेस करना है तो हम इस उंगली को उठाएंगे और इसी से हम H को प्रेस कर देंगे और फिर स्पेस को दबाएंगे। चाहे इस अंगूठे से दबा दें आप, चाहे इस अंगूठे से। उसके बाद बार बार हमको इसी प्रकार से रिवीजन करना है और आगे आप अपने कंप्यूटर में देखते जाएं कि हाँ, हम क्या प्रेस कर रहे हैं। आपको बैक करने की ज़रूरत नहीं है, आपको किसी प्रकार से बार बार अपने की को डिलीट करने की ज़रूरत नहीं है। जब आप धीरे धीरे करना सीख जाएंगे तो आप अपने आप बिना देखे भी करना सीख जाएंगे। शुरुआत में आपको इसे देख के प्रेस करना है, उसके बाद अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर आते हैं, फिर प्रेस करते हैं ASDFG स्पेस सेमीकोलन LKJH स्पेस ASDFG, फिर स्पेस, फिर सेमीकोलन LKJH, फिर स्पेस ASDFG। इसी प्रकार से आपको बार बार लगातार कम से कम एक दिन में 10 से 15 मिनट तक इसकी रिवीजन करना है और आपको अपने फिंगर्स को इस प्रकार से सेट कर लेना है इस पे कि आप जब भी इसे प्रेस करें तो आपकी फिंगर्स हमेशा उसी वर्ड पे जाएं जहां आप उसे रखना चाहते हैं। बिना देख के आपको इसे करना होता है। जब अभी तो शुरू है तो आप इसे कर सकते हैं जैसे चाहें वैसे, फिर उसके बाद आप इसे बिना देख के करना सीखें। तो आगे बताएंगे आगे वाली कीज़ के बारे में नेक्स्ट वीडियो में। तो चलिए आज के लिए इतना ही। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आशा करते हैं कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। तो लाइक कीजिए हमारे इस वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल टेक्नोलॉजी ज्ञान संसार को। इसी के साथ वादा करते हैं कि आपके लिए नई नई टॉपिक्स लेके आते रहेंगे। तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और साथ ही दबा दीजिएगा बेल आइकन को, जिससे नोटिफिकेशन की अपडेट आप तक पहुँचती रहे तुरंत।